पंजाब के जो है ना बहुत सारे रंग हैं और उसमें से बहुत से रंगों में से एक रंग आपको दिखाने वाला हूँ और वो रंग है इस सनफ्लावर सूरजमुखी का रंग, जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है, खास करके ढलते हुए सूरज के साथ। मतलब हम जा कहीं और रहे थे, मगर ये देखते देखते यहाँ थम जाने का दिल किया और आधा घंटा हो गया हमें यहाँ पे, मगर इसकी खूबसूरती देख देख के अभी तक भी मन नहीं भर रहा। कितना खूबसूरत है ये, आप बताइए है कि नहीं। अगर आपको भी इसी तरह की नेचुरल खूबसूरती का मजा लेते रहना है तो जस्ट कीप ट्रैवलिंग, कीप एंजॉइंग, कीप हैविंग फन, टेक केयर, बाय बाय।